वन फायर की, और ये इनको सबसे ज़्यादा ठंड है इसीलिए ये आ गए हैं। किसी की मौज हो ना हो, इनकी जरूर हो जाएगी। तो आज वन फायर हमारे गार्डन में हो रहा है। सब लोग बैठेंगे और ये बगल में जरूर होंगे। ये आज तो तुमने मौज कर दी ये कहेगा। आज तो मस्ती है यार, ये लकड़ियां तो वो वाली हैं। श्री टच नहीं उसको हट भैया, नहीं तुम यार। अब इसको कौन रोके? श्री को तो मना कर देते, सामने से चिपक रहा है। ओ, पहले तुम नहा धो के कपड़े पहन के आओ। उस दिन तुम्हारे कपड़े थे, अब कहाँ गए? ए मेरी लड़की, काना लड़की बन गया। ओ भैया, ये तो कितना सुंदर लग रहा है। बेटा सर्दी है, पार्टी में ये करना पड़ता है। देखो बाहर देखो तो देखो। अरे हाँ, बोबो को बाहर रहने दो। श्री, आप भी टोपा लगा लो। हाँ जाओ, टोपा लगा लो, ग्लव्स पहन के आओ। क्या आना? क्या इसको टच नहीं करना है? ये अभी डांस करना। ओ श्री, टच नहीं करो बेटे उसको। पैर नहीं करो, जो तुम करोगी वही करेगा वो। आओ, अभी डांस करेंगे। रुक जाओ, गाना चलाएंगे। तो डांस करोगे? ओहो, वीडियो को बना लेते। कौन चला रहा है? और ये खेल रहा है। अरे डेकोरेशन। अभी यहाँ पे वन फायर होगा, सब लोग यहाँ बैठेंगे। कीड़ा तो आगे बाद नहीं मर जल गई। और ये हमारी लाइट। अब एक आध बार को ले और उसमें ठंड बहुत ना, ये लो। बिल्कुल नहीं लेते हैं। रात को ये गली में घूम रहा है। तो उसकी पॉडकास्ट देखो ना, पॉडकास्ट पर पूरी आदि हम लोग तो देखते रहते पॉडकास्ट। मेरा ढाई पे तो हमने ऐसी लगा दी, पता नहीं कहाँ गया। हमारी फिंगर, ये मोमोज और ये चटनी। तो हेलो दोस्तों, ये हमारी बॉन फायर पार्टी चल रही है जो हम हर साल मनाते हैं। यहाँ पे हर साल 31 तारीख को हम यहीं बैठ के बॉन फायर बनाते हैं। ये हमारा घर के बाहर का पोर्च है, जहाँ पे आपने पहले भी देखा होगा। हमने देवठान वाला ब्लॉग यहीं पे डाला था, और यहीं पे हम लोग ये आग जलाते, लकड़ियाँ ला के, और जैसे लोहड़ी मनाते हैं वैसे ही हम लोग यहाँ पे मनाते हैं। और यहाँ पे धुआं लग रहा है मेरी आंखों में, तो मैं सही से देख नहीं पा रहा हूँ। देखिए, सारे लोग बैठे हुए हैं। और हम, कैसा लग रहा है भैया? बहुत शानदार है। बहुत मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ऐसी पार्टी के लिए लेकिन आपको कैमरे में सही से दिख नहीं रहा होगा, क्योंकि मेरा बहुत अच्छा कैमरा नहीं है, सही से कैप्चर नहीं हो रहा होगा। तो बस हम एंजॉय कर रहे हैं। थोड़ा पास में कर लो तो दोनों आ जाओ वीडियो में। जी तुम निकलो। जी करो। ये मेरा ऐसा कर दे। जी करो। सही है। मानिए नहीं।
हमें तो ऐसे ही लग रहा है रात में कोई श्री ला रहे हो। श्री हैप्पी न्यू ईयर बोलो अरे ऐसे ओस नहीं गिरा यार। इधर देख के। ये बूंदेगे नहीं जारो होते जा बाजार में समोसा। कहा ना तुम भी बोलो। पहले पेड़ दिख रहे थे अब पेड़ नहीं दिख रहा है हमें। अरे वो कर दी वाली वो से ओस आ गई। हैप्पी न्यू ईयर भैया सबको। हैप्पी न्यू वन टू थ्री।